सबसे पहले एक डायरी का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि जिन्होंने ये मौका दिया कि इस अहदो अदब की महफ़िल में मैं अपनी भी शिरकत रखूँ। तो कुछ चंद अशारों के साथ शुरू करता हूँ। पहले एक शेर फिर कुछ गज़ल कि इस गुमनाम शहर में मेरा भी कुछ नाम हो जाए। इस गुमनाम शहर में अब मेरा भी कुछ नाम हो जाए। मेरी कश्ती खड़ी है नुमाइश को समंदर उसे भी कोई पहचान मिल जाए। गुमनाम शहर में अब मेरा भी कुछ नाम हो जाए। मेरी कश्ती खड़ी है नुमाइश को समंदर उसे भी कोई पहचान मिल जाए कि वक्त की नब्ज़ों पे उंगलियां रख कर करवटें मैं अब भी बदल सकता हूँ। वक्त की नब्ज़ पे उंगलियां रख कर करवटें मैं अब भी बदल सकता हूँ। बस वो मेरे सीने से लगी हो और उसके ना होने का मुझे मुकम्मल एहसास हो। बस वो मेरे सीने से लगी हो और उसके ना होने का मुझे मुकम्मल एहसास हो जाए। और एक शेर कुछ है कि फिर मुझको मेरे हालात पे छोड़ आओगे। फिर मुझको मेरे हालात पे छोड़ आओगे। तुम्हें जाना है जाओ बस अब नजरें न मिलाओगे। फिर मुझको मेरे हालात पे छोड़ आओगे। तुम्हें जाना है जाओ बस अब नजरें न मिलाओगे कि मेरे आंखों में अब भी समंदर है। रहने दो तुम बस खंजर देख पाओगे। मेरे आंखों में अब भी समंदर है। रहने दो तुम बस खंजर देख पाओगे कि अब की फलक जो कोई आवाज सुनाई दे। मुड़ना मत वरना फिर लौट आओगे। फिर एक शेर के साथ फिर कुछ गज़ल जो मेरा पसंदीदा गज़ल है अभी तक का कि किसी के आंखों की नमी से रोटी मिले। किसी के आंखों की नमी से रोटी मिले खुदा ऐसी कमाई ना दे। किसी के आंखों की नमी से रोटी मिले खुदा ऐसी कमाई ना दे। बूढ़े बाप पे बेटों का चिल्लाना इतनी ऊंची ना हो कि सुनाई ना दे। बूढ़े बाप पे बेटों का चिल्लाना इतनी ऊंची ना हो कि सुनाई ना दे कि मेरी कलमें जब बगावत लिखना छोड़ दे। खुदा मेरी कलमों को स्याही ना दे। मेरी कलमें जब बगावत लिखना छोड़ दे। खुदा मेरी कलमों को स्याही न दे कि अब मेरे कबीले में लौटकर कौन आएगा। अब मेरे कबीले में लौटकर कौन आएगा। सूखे पेड़ को परिंदों से जुदाई न दे। अब मेरे कबीले में लौटकर कौन आएगा। सूखे पेड़ को परिंदों से जुदाई न दे कि जहां से सब अपने मुझे छोटा दिखने लगे। जहां से सब अपने मुझे छोटा दिखने लगे खुदा मुझे ऐसी ऊंचाई ना दे। जहां से सब अपने मुझे छोटा दिखने लगे खुदा मुझे ऐसी ऊंचाई ना दे कि नब्ज़ ठंडी हो भाई का और दिन राखी का। नब्ज़ ठंडी हो भाई का और दिन राखी का। खुदा किसी बहन को ऐसी कलाई ना दे। खुदा किसी बहन को ऐसी कलाई ना दे कि तेरे हर एक साजिश से वाकिफ हूं मैं। तेरे हर एक साजिश से वाकिफ हूं मैं। एक हाथ से जख्म दूसरे से दवाई न दे। एक हाथ से जख्म दूसरे से दवाई न दे कि मेरे अशारों की कीमत दे मुझको झूठी वाहवाही न दे। मेरे अशारों की कीमत दे मुझको झूठी वाहवाही न दे कि कौन करे तेरे बातों पे यकीन ये वो झूठ है जो दिखाई न दे। कौन करे तेरे बातों पे यकीन ये वो झूठ है जो दिखाई न दे कि देने वाले मुझे भूखा रख दे पर आग पराई न दे। बहुत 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 शुक्रगुजार हूँ आपका। बहुत अच्छे से आप सुन रहे हैं। तो एक दो लाइनर है कि वो अपने पुरखों का ईमा बेचता है। वो अपने पुरखों का ईमा बेचता है रोटी के खातिर गरमका बेचता है। और एक थोड़ा सा ये न गज़ल न रदीफ न बाहर कुछ नहीं बस एक चटपटा सा स्नैक्स है शाम का। तो इसको सुन लीजिएगा कि उसने कहा तुम्हें अब सपने सुहाने नहीं आते। उसने कहा तुम्हें अब सपने सुहाने नहीं आते। मैं बोला याद तुम्हें भी पुराने नहीं आते। उसने कहा तुम्हें अब सपने सुहाने नहीं आते। मैं बोला याद तुम्हें भी पुराने नहीं आते। उसने कहा अब शहर के लोगों से मिलते नहीं हो। मैं बोला मिलने तो तेरे भी दीवाने नहीं आते। उसने कहा
शहर के लोगों से मिलते नहीं हो। मैं बोला मिलने तो तुम्हारे भी दीवाने नहीं आते। उसने कहा कि तेरे हुनरों पे शक है मुझे। उसने कहा तेरे हुनरों पे शक है मुझे। मैं बोला निशाने तुम्हारे भी ठिकाने नहीं आते। उसने कहा पैरों से पत्ते क्यों टूटते हैं। मैं बोला सजर को जख्म छुपाने नहीं आते। उसने कहा पैरों से पत्ते क्यों टूटते हैं। मैं बोला सजर को जख्म छुपाने नहीं आते। उसने कहा मेरे खातिर कौन लड़ सकता है सबसे। मैं बोला अब किसी समा पे जलने परवाने नहीं आते। उसने कहा खातिर कौन लड़ सकता है सबसे। मैं बोला अब किसी समा पे जलने परवाने नहीं। उसने कहा कहानी में तू कहाँ है। मैं बोला कहानी में सब किरदार निभाने नहीं आते। बहुत अच्छे से सुन रहे हैं तो मैं एक थोड़ा सा रिस्क ले लूँगा। एक जो मेरी सबसे फ़िलहाल नई गज़ल है लेकिन मुझे अच्छी लगती है तो मैं सुना चाहूँगा कि धूप के आईनों में सवर रहे हैं हम। काटी है बात जब से निज़ाम की आंखों में गर रहे हैं हम। धूप के आईनों में सवर रहे हैं हम। काटी है बात जब से निज़ाम की आंखों में गर रहे हैं हम। कि एक सिसकियाँ कानों तक आती है सूखे पत्तों की। दरख्तों की छांव से जब भी गुजर रहे हैं। एक सिसकियाँ कानों तक आती है सूखे पत्तों की। दरख्तों की छांव से जब भी गुजर रहे हैं हम। कि जिसने मिटाया है मुझको हाथों की लकीरों से। जिसने मिटाया है मुझको हाथों की लकीरों से उसी के मेहंदी में उभर रहे हैं। जिसने मिटाया है मुझको हाथों की लकीरों से उसी के मेहंदी में उभर रहे हैं हम। हक तो उसे भी है खलिश अपनी जाहिर करने की। हक तो उसे भी है खलिश अपनी जाहिर करने की। जिसके खुश्क घावों को भर रहे हैं हम। जिसके खुश्क घावों को भर रहे हैं हम। कि फिक्र है कि कोई तुझे बेपरहन न देख ले और किसी फूल की कबाएं कतर रहे हैं हम। फिक्र है कि कोई तुझे बेपरहन न देख ले और किसी फूल की कबाएं कतर रहे हैं हम। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।